Hello dear students, we were discussing about the chromosome. We have already done the structure of the chromosome and based now the classification of the chromosomes based on the position of the centromere or the primary construction. Centromere ya primary construction ki position kahan pe hai, kya wo मीडियन पोजीशन पे है या सब मीडियन पोजीशन पे है या सब टर्मिनल पे है या टर्मिनल पोजीशन पे है, क्या वो सेंटर में है या सेंटर से थोड़ा आगे की तरफ है या वो बहुत ही आगे है सेंटर से, क्या वो क्रोमोसोम के टॉप पोजीशन टेलोमेयर पोजीशन पे है प्राइमरी कंस्ट्रक्शन. ऑन दैट बेसिस पे क्रोमोसोम्स हैव बीन डिवाइडेड इनटू फोर क्लासेस. So this is the classification based on the position of chromosomes. Classification based on the position of chromosomes. And how many types of the chromosomes are? There are four types of the chromosomes or four classes of the chromosomes. The first one is called the metacentric chromosomes. Second one is called the submetacentric chromosomes. The third one, acrocentric chromosomes. And the fourth and last one is called the telocentric chromosomes. So there are four classes of the four types of the chromosomes: metacentric, submetacentric, acrocentric, and telocentric. Now coming to the first one, here in case of metacentric chromosome, the centromere or the primary construction in such chromosomes is present at the center or at the median position. If I will draw the chromosome here, if this is the one arm and this is the second arm, the two arms are equal in size here because the centromere is present at the center. Centromere, this is the centromere. Naturally, when the centromere is present at the center of the chromosome, the two arms or the two chromatids are equal in size. So the second point here is the two chromatids or the two arms are equal in size, and during the cell division, one of the stage comes that is called as the anaphase stage. Anaphase stage ke doran or anaphase stage ke time pe, these chromosomes, because the at the anaphase stage of the cell division, the two chromosomes are we can say the two chromatids are pulled towards the two poles of the cell, and at that position such chromosomes assume a shape of an alphabet, that is the V. That is why they are V shaped in anaphase stage of the cell division. So pehla, to metacentric mein humne to is tarah ki shape assume karte hai during the V shape. So the second class of the chromosomes is called as the submetacentric chromosomes. Yahan pe chromosome thoda slightly सेंटर से आगे होता है, या तो नीचे वाले साइड में या तो ऊपर वाले साइड में क्रोमेटिड के, तो इस वजह से तो उस पोजीशन को जो थोड़ा सा स्लाइटली टोर्ड अवे फ्रॉम द सेंटर पोजीशन इज कॉल्ड द सब मीडियन पोजीशन. तो सेंट्रोमियर हियर इज द सब मीडियन और जस्ट स्लाइटली अवे फ्रॉम द सेंटर. जब ये थोड़ा सा सेंटर से इधर उधर है तो उस वक्त तो दो आर्म्स इक्वल नहीं, एक छोटी होगी, वन आर्म वन क्रोमेटिड विल बी स्मॉल व्हाइल द वन क्रोमेटिड विल बी लॉन्ग इन साइज. तो यहां पे हम देखने की कोशिश करेंगे ऐसे क्रोमोसोम्स में
ये अगर मैं यहाँ पे एक आर्म दिखा रहा हूं तो यहां पे थोड़ा सा सेंट्रोमियर ऊपर की तरफ है, तो सेंटर में नहीं है, सब मीडियन पोजीशन में है, सेंटर से थोड़ा सा स्लाइटली यहां पे मैंने ऊपर की तरफ दिखाई, तो वन आर्म इज लॉन्ग एंड वन आर्म इज द शॉर्ट इन साइज, सो टू आर्म्स आर टू क्रोमेटिड्स आर नॉट ऑफ द सेम साइज, और ऐसे क्रोमोसोम्स हमें इस तरह की शेप इज्यूम करते हैं इन अ फेज, दिस शेप इज स्लाइटली जे शेप बना देते हैं, जे शेप्ड स्ट्रक्चर बना देते हैं। तो यहां पे थर्ड टाइप जो होता है क्रोमोसोम्स का, दैट इज द सब एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम्स, और इन एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम्स में जो सेंट्रोमियर होता है वो सब टर्मिनल पोजिशन पे होता है, सब टर्मिनल ऑन एन एक्सट्रीम, इसमें बहुत एक छोटी आर्म होती है और एक बहुत बड़ी आर्म होती है, एक क्रोमेटिड बहुत छोटा होता है, एक क्रोमेटिड बहुत ही छोटा होता है, और एक क्रोमेटिड बहुत बड़ा होता है, इस पोजीशन को हम कहते हैं सब टर्मिनल पोजीशन। तो टू क्रोमेटिड्स आर अगेन हियर द अनइक्वल इन साइज, बट हियर वन इज वन क्रोमे, इन केस ऑफ सब मेटासेंटिक में वन क्रोमेटिड इज स्मॉल इन साइज, वन इज लॉन्ग इन साइज, बट हियर वन क्रोमेटिड इज वेरी शॉर्ट इन साइज एंड वन क्रोमेटिड अनदर क्रोमेटिड इज वेरी लॉन्ग इन साइज, सच क्रोमेटिड्स अज्यूम द शेप और अटेन द शेप ऑफ एन लेटर एल ड्यूरिंग द एनाफेज, और द लास्ट वन टीलोसेंट्रिक क्रोमोसोम्स, यहां पे जो सेंट्रोमियर होता है, सेंट्रोमियर इज एट द टर्मिनल पोजिशन, वेन इट इज प्रेजेंट एट द टर्मिनल पोजिशन देयर इज नो एनी अदर क्रोमेटिड, देयर इज ओनली वन क्रोमेटिड, वन आर्म इन सच क्रोमेटिड्स, एंड सच क्रोमोसोम्स अज्यूम और अटेन द शेप ऑफ एन लेटर आई ड्यूरिंग द एनाफेज स्टेज। एंड यहां पे हमें दो किस्म के क्रोमोसोम्स मिले, मेनली एक क्रोमोसोम जिसमें कोई क्रोमेटिड नहीं है, अब जिनमें क्रोमेटिड्स है वो दो किस्म के हैं, एक मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स हैविंग द टू आर्म्स और द टू क्रोमेटिड्स इक्वल इन साइज, वाइल सब मेटासेंट्रिक हो या एक्रोसेंट्रिक हो, इनमें क्रोमेटिड्स का साइज इक्वल नहीं होता है, इसमें सब मेटासेंट्रिक में एक छोटी होती है एक बड़ी होती है एक आर्म, या एक्रोसेंट्रिक में एक बहुत ही छोटी होती है एक आर्म, या एक क्रोमेटिड दूसरा बहुत ही बड़ा होता है, ऐसे क्रोमोसोम जिन क्रोमोसोम्स में दो आर्म्स या दो क्रोमेटिड्स इक्वल इन साइज हो, इनको हम एक और नाम से भी याद रखते हैं, सच क्रोमोसोम्स आर कॉल्ड एज आइसोब्रैकियल क्रोमोसोम्स, आइसोब्रैकियल क्रोमोसोम्स, तो आइसोब्रैकियल क्रोमोसोम्स आर सिंपली द क्रोमोसोम्स, ये आइसोब्रैकियल क्रोमोसोम्स आर दोज क्रोमोसोम्स हैविंग द इक्वल साइज ऑफ क्रोमेटिड्स, आइसोब्रैकियल क्रोमोसोम्स, एंड सेकंड क्लास जो मैं यहां पे हेटेरोब्रैकियल क्रोमोसोम्स, यहां पे टू क्रोमेटिड्स हैविंग इक्वल साइज, क्रोमोसोम्स हैविंग टू क्रोमेटिड्स ऑफ इक्वल साइज, वो क्रोमोसोम जिनमें दो क्रोमेटिड्स, वो क्रोमोसोम जिनमें दो क्रोमेटिड्स का
साइज जो होगा इक्वल साइज होगा फॉर एग्जाम्पल द मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स, मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स और सच क्रोमोसोम्स आर कॉल्ड एज आइसोब्रैकियल क्रोमोसोम्स। क्रोमोसोम्स हैविंग अनइक्वल लेंथ और साइज ऑफ क्रोमेटिड्स, हैविंग अनइक्वल साइज ऑफ क्रोमेटिड जिनमें अनइक्वल साइज, इनको हम कहते हैं हिटीरियो ब्रैकियल क्रोमोसोम्स। फॉर एग्जाम्पल सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स, सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स और एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम। सो ऑन द बेसिस ऑफ वेदर द साइज और द लेंथ ऑफ द टू क्रोमेटिड्स इज इक्वल और अनइक्वल, द क्रोमोसोम्स हैव बीन डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज, आइसोब्रैकियल क्रोमोसोम्स एंड हेटेरोब्रैकियल क्रोमोसोम्स। आइसोब्रैकियल क्रोमोसोम्स में जो तो क्रोमेटिड्स की लेंथ या साइज होता है वो इक्वल होता है, वो हमने देखा वो मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम्स में होता है और हेटेरोब्रैकियल क्रोमोसोम्स में क्रोमेटिड्स का जो साइज होता है वो इक्वल नहीं होता है, वो अनइक्वल होता है। और हमें पता है सब मेटासेंट्रिक और एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम्स में अनइक्वल साइज होता है क्रोमेटिड्स का।